हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। अगर आपको एक मिनी अच्छा सा कीबोर्ड चाहिए लेकिन आपका बजट भी ज़्यादा नहीं है तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं आज आपको दिखाऊंगा लैबकेयर का एक मल्टीमीडिया मिनी कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग और इसका रिव्यू। मैं आज आपको दिखाऊंगा ये कीबोर्ड क्या है, इसके बारे में अच्छी बातें बताऊंगा, इसके बारे में बुरी बातें बताऊंगा और मैं बताऊंगा कि ये कीबोर्ड आपको लेना चाहिए या नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। तो इसका जो डिब्बा है कुछ इस टाइप का है, यहाँ पर लिखा गया है लैबकेयर और देखिए इसका जो मॉडल है वो है डी लाइट प्लस और ये मल्टीमीडिया मिनी कीबोर्ड है और कुछ इस टाइप का आपका यहाँ पर बॉक्स का लेआउट है। यहाँ पर कुछ स्पेसिफिकेशन यहाँ पर मेंशन किया गया है और पीछे भी कुछ डिटेल्स यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर जो एमआरपी है वो है 599 रुपीज़ का, लेकिन मैं ये ऑफलाइन मार्केट से खरीदा हूँ और मुझे इसका पड़ा है 350 रुपीज़ का। और अगर आप ये ऑनलाइन में खरीदेंगे तो आपको अमेजोन में 400 रुपये के अंदर आपको मिल जाएगा। तो कुछ इस टाइप का ये बॉक्स है। तो चलिए हम इसको अनबॉक्स करते हैं, देख लेते हैं बॉक्स के अंदर हमको क्या क्या मिलता है। तो अगर आप बॉक्स को खोलेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको कीबोर्ड दिखाई देगा। तो मैं कीबोर्ड को बाहर ले आता हूँ और बॉक्स को साइड कर देता हूँ और देखिए यहाँ पर ये है कीबोर्ड। और मैं अगर आप कीबोर्ड को यहाँ से निकलता हूँ और देखिए यहाँ पर आपको एक यहाँ पर लैबकेयर का एक लिफलेट मिल जाएगा। यहाँ पर आप लैबकेयर का दूसरे जो प्रोडक्ट भी यहाँ पर लिस्ट मिल जाएगा। अब देखते हैं कीबोर्ड कैसा है। तो कीबोर्ड कुछ इस टाइप का कीबोर्ड मिलेगा। ये एक मिनी कीबोर्ड है, आपको यहाँ पर फुल साइज कीबोर्ड नहीं मिलता है, यहाँ पर आपको नाम पैड नहीं मिलता है। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये कीबोर्ड कुछ हद तक लैपटॉप के जो कीबोर्ड आता है कुछ इस टाइप का कीबोर्ड है। ये की थोड़ा सा स्मॉल की है। तो अगर मैं आपको दिखाऊँ कि नॉर्मल रेगुलर जो कीबोर्ड होता है कुछ इस टाइप का कीबोर्ड होता है, तो अभी आप फर्क देख सकते हो कि कितना स्लिम है ये कीबोर्ड और काफ़ी लाइट वेट है। आप इसको आराम से कहीं भी ले जा सकते हो, आपके लैपटॉप के साथ आप इसको कैरी कर सकते हो और दिखने में भी काफ़ी खूबसूरत है। अगर मैं आपको पीछे से दिखाऊँ तो कुछ इस टाइप का ये दिखता है। यहाँ पर कुछ स्पेसिफिकेशन यहाँ पर मेंशन किया गया है और यहाँ पर लिखा गया है डी लाइट प्लस मल्टीमीडिया कीबोर्ड। तो ये एक मल्टीमीडिया कीबोर्ड है और यहाँ पर आप फंक्शन की दबा के मल्टीमीडिया का जो आप कंट्रोल है वो यहाँ से आराम से आप कर सकते हो। और ये जो केबल है ये उतना थिक केबल नहीं है, लेकिन नॉर्मल सा केबल है। आपका जो केबल का जो साइज़ है मैं आपको दिखा देता हूँ कितना बड़ा है केबल। तो आप देख सकते हो कि केबल का जो लेंथ है वो भी काफ़ी अच्छा है और यहाँ पर आपको यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा। तो जैसे कि मैं बताया हूँ कि एक लैपटॉप के कीबोर्ड जैसा है, तो इसलिए आपका जो टाइपिंग एक्सपीरियंस है वो कुछ बेहतर होगा। और नॉर्मल जो कीबोर्ड होता है कुछ इस टाइप का मेम्ब्रेन कीबोर्ड होता है, तो ये भी मेम्ब्रेन कीबोर्ड है, लेकिन इससे अच्छा ये कीबोर्ड है क्योंकि यहाँ पर आप टाइपिंग अच्छे से कर सकते हो। और जो स्पेसिंग है वो भी देख सकते हो कि काफ़ी अच्छा स्पेसिंग यहाँ पर दिया गया है और मल्टीमीडिया के जो फंक्शन है आप यहाँ से आप इसको कंट्रोल कर सकते हो। तो काफ़ी बढ़िया है, लेकिन ये बैकलिट नहीं है और ये वायरलेस भी नहीं है। आपको अगर मैं इसको कनेक्ट करो अपने कंप्यूटर से तो देख सकते हो कि यहाँ पर 3 LED दिया गया है। तो यहाँ पर आप कैप्स लॉक के LED, नाम लॉक के LED या फिर स्क्रॉल लॉक के LED आप देख सकते हो। तो कुछ इस टाइप का आपका लेआउट है और काफ़ी बढ़िया है, छोटा सा है, काफ़ी लाइट वेट है, आप आराम से इजीली कैरी कर सकते हो। और जो बुरी बातें है वो है कि इसका जो केबल है वो ब्रेडेड केबल नहीं है, नॉर्मल सा केबल है और यहाँ पर आपको अलग से नाम पैड नहीं मिलता है, लेकिन काफ़ी बढ़िया है। हालांकि इसमें कोई भी बैकलिट नहीं है, फिर भी ये काफ़ी बढ़िया एक कीबोर्ड है। और इसके साथ साथ आपको 1 साल का वारंटी भी मिलेगा। जी हाँ, आपको 1 साल का वारंटी भी मिलेगा, जैसे कि बॉक्स में यहाँ पर मेंशन किया है कि 12 मंथ का ये वारंटी है। ऑल इंडिया वारंटी आपको मिल जाएगा। और यहाँ पर देखिए आपको एक लिंक दिखाई देगा, अगर इसमें आप रजिस्टर करते हो तो आपको 1 मंथ के लिए एक्स्ट्रा और वारंटी मिल जाएगा। तो काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी अच्छे ब्रांड का ये कीबोर्ड है, तो आप इसको ज़रूर देख सकते हो। इसका जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप वहां से आराम से इसको बाय कर सकते हो। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो नीचे जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन आप देख रहे हो इसको दबा दीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही बहुत सारे गैजेट्स का रिव्यू, टिप्स और ट्रिक्स आपके लिए लाता रहता हूँ। आज के लिए सिर्फ इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया आपको इस वीडियो को देखने के लिए।